Welcome back, dear students. In this very short video, we will discuss about पैट्यूरिसिस, जिसको हम काली खांसी के नाम से भी जानते हैं और वुपिंग कफ के नाम से भी इसको जानते हैं। तो इसके बारे में आज पढ़ेंगे। वुपिंग कफ और पैट्यूरिसिस इज़ एन इन्फेक्शन ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम। ये रेस्पिरेटरी सिस्टम का इन्फेक्शन होता है। And bacteria here is the Bordetella praetorius mainly affect the babies younger than 6 months old who are not yet protected by immunization and kids 11 to 18 years and whose immunity has started to fade. Basically जो बच्चे होते हैं उनकी इम्यूनाइजेशन होती है, इंजेक्शन लगते हैं, डीपीटी का टीका लगता है। जिनको जो इंजेक्शन नहीं लगा होता उनको ज़्यादा अफेक्ट करता है, बच्चों को ज़्यादा इफेक्ट करता है। और ये सीवियर कफिंग होती है, इसमें काफ़ी खांसी रहती है। और एंड इन वुपिंग साउंड के साथ से आती है आवाज़। जब बच्चा खांसता है तो शन शन की आवाज़ आती है। दैट्स वाई इट्स नेम इज वुपिंग। तो पैट्यूरिसिस है क्या? इसमें जो बोर्डेटेला प्रेस्टियरिस है, इसको वुपिंग कफिंग भी कहते हैं। एंड ये डिजीज़ फास्टिडियस पैथोजन जो है उसके थ्रू होती है, जो बैक्टीरिया है, रेस्पिरेटरी सिस्टम को इन्फेक्ट करता है। और ये जो बैक्टीरिया के टॉक्सिन्स क्रिएट करता है, जो कि नॉर्मल फंक्शन ऑफ सीलिया इन द लंग्स जो है उसको डिस्टर्ब कर देता है। सीलिया मूवमेंट नहीं होती, इसमें गैस एक्सचेंज जो म्यूकस है वो एक्सचेंज नहीं हो पाता, सीलिया डिस्टर्ब हो जाते हैं इससे। और ये आप देख सकते हो इसका जो स्ट्रक्चर दिया हुआ है। और एपिडेमियोलॉजी क्या है इसकी, क्या क्या फैक्ट है इसके। बेसिकली जो वुपिंग कफ है दैट इज़ पेडियाट्रिक डिजीज़ है, बच्चों में होती है। और 1 साल की उम्र में ज़्यादा रिस्क है इसका, 1 साल के बच्चे को। मैटरनल एंटीबॉडीज़ आर नॉट प्रोटेक्टिव, फीमेल सफ़र मोर देन मेल, वर्ल्ड वाइड इन डिस्ट्रीब्यूशन। एपिडेमिक अफर पीरियडिकली होती रहती है सीज़न के हिसाब से। और इन अर्ली स्टेज इन्फेक्शन जो इसमें ड्रॉपलेट एंड फुमाइट का कंटेमिनेटेड बाय ओरोफिरिंजियल सिक्रीशन आर इन्फेक्टिव। खांसने से, छींकने से और फीकल मैटर गंदे हाथ से खाना खाने से जो होता है। और नो इम्यून रियरली एस्केप इन्फेक्शन। इम्यूनिटी इतनी ज़्यादा इसकी बनती नहीं है, इम्यूनाइजेशन जिनको होती है वो उससे प्रोटेक्ट होते हैं। और एंटी जो एजेंट है इसका बॉर्डेटेला है। और वायरस भी है, पैरा इन्फ्लुएंजा एडिनो वायरस, ये भी सेम चीज़ें करते हैं। और इसका जो रिजर्वायर है डेट इज़ द मैन, और इसको रिजर्वायर कहते हैं। इन्फेक्शन इसका जो है कैसिस से इन्फेक्शन होता है इसका। एंड इन्फेक्टिव मटीरियल नेजोफ्रेंजियल सिक्रीशन, जो फ्लूइड निकलता रहता है नाक से उसको कहते हैं नेजोफ्रेंजियल सिक्रीशन। और ड्रॉपलेट खांसने छींकने से होती है, वो खांसने छींकने के जो कण होते हैं थूक के वो अंदर चले जाते हैं। पीरियड ऑफ कम्युनिकेबिलिटी 1 वीक और 3 वीक तक इसका इन्फेक्शन प्रेडोमिनेट हो जाता है। और 7 से 14 दिन इंक्यूबेशन पीरियड है, 2 हफ्ते में इसके सिम्टम आने नज़र शुरू हो जाते हैं। होस्ट फैक्टर एज जो है इन्फेंट के लिए ये 5 साल से कम को ज़्यादा अफेक्ट करता है। डेवलपिंग कंट्री में 20 से 30 मंथ, डेवलप कंट्री में 50 मंथ। हाईएस्ट मोर्टेलिटी डेथ रेट 6 मंथ की एज में सबसे ज़्यादा डेथ करता है। और ये फीमेल को ज़्यादा होती है। इम्यूनिटी डेवलप हो जाती है आफ्टर ए केस और इम्यूनाइजेशन। एक बार होने से या इंजेक्शन लगने से इम्यूनिटी आ जाती है। इसकी कोई क्रॉस इम्यूनिटी नहीं है। सेकेंडरी जो इन अटैक है अकर करता है इन डिक्लाइनिंग इम्यून सिस्टम। कईयों की इम्यूनिटी धीरे धीरे कम होती रहती है, उनको दोबारा हो सकता है। बेसिकली नॉर्मल में एक बार होता है, बार बार ये नहीं होती वुपिंग कफ। और एंडेमिक डिजीज विद एपिडेमिक पोटेंशियल इसका। और एंडेमिक्स ड्यूरिंग द विंटर सीजन ज़्यादा फैलता है। और तो आपको पता है सर्दी जुकाम ज़्यादा ठंड में होता है।
और 7 से 14 दिन का इंक्यूबेशन पीरियड है। पैथोजन देख सकते हैं इसका क्या करता है। पहले तो ये बैक्टीरिया आएगा और एंटीजन एंड टॉक्सिन्स क्रिएट करेगा और रेस्पिरेटरी ट्रैक में ये प्रॉब्लम क्रिएट करेगा नेजोफेरिंग्स एंड ब्रोंकियोल्स में, और वहाँ इन्फ्लामेशन हो जाएगी मिकोजा में एंड वहाँ से सिक्रीशन निकलनी शुरू हो जाएगी। लोकल जो एपिथेलियम है वो डैमेज हो जाएगी और सिम्टम आने शुरू हो जाएंगे और पैटियोरियस डिजीज़ आनी फिर शुरू हो जाएगी। इस तरह से ये नुकसान करता है। पैटियोरियस जो है इसकी जो स्टेजेस 3 दी हुई हैं उसको देख सकते हैं आप, कैथरल, पैरोमोक्सिनल एंड कन्वलेसेंट, और इसकी कितने दिन तक रहती है बीमारी और फीचर क्या है क्लिनिकल, ये आप देख सकते हो। यानी इस बीमारी को 3 टाइप में सब डिवाइड किया हुआ है अकॉर्डिंग टू सेवेरिटी एंड इन्फेक्शन। क्लिनिकल फीचर क्या है, 3 स्टेजेस के फीचर देख सकते हो। फर्स्ट जो कैटाहेरल स्टेज है इसमें कोराइजिया हो जाएगा और स्नीजिंग, लो ग्रेड फीवर, ओकेजनल कफ होगी, और पैरोक्सिमल क्या है इसमें डिस्टिंक्टिव ड्राउट, कफ आएगी, खांसी बढ़ेगी, स्पॉन्स ज़्यादा आएगा और रेस्पिरेटरी एफर्ट ज़्यादा कोशिश लगानी पड़ेगी सांस लेने के लिए, 2 से 4 वीक रहती है। और कन्वलेंस जो है ग्रेजुअल रिकवरी होनी शुरू हो जाती है आफ्टर 6 मंथ। लेबोरेटरी डायग्नोसिस, इसमें कल्चर किया जाता है, नेजोफेरिंजियल सिक्रीशन ले लेते हैं, फिर कल्चर करके देखते हैं, और फैसिडियस ग्रोथ जो है रिक्वायरमेंट मेक इट डिफ़िकल्ट टू आइसोलेट, और चांसेस ऑफ आइसोलेशन मैक्सिमम ड्यूरिंग अ कैथरेसल फेज, उसमें ज़्यादा जे रिपोर्ट होता है और उसके बाद डिक्लाइन होना शुरू कर देता है पैथोजन बॉडी में। पीसीआर डिटेक्ट कर लेता है डीएनए सीक्वेंस को, सीरोलॉजिकल टेस्ट भी हो सकते हैं, ब्लड के टेस्ट कन्वलेसेंट फेज में। प्रिवेंशन कैसे करनी है, इसके लिए डीपीटी का वैक्सीन अच्छा है। जो हाउस होल्ड कंटैक्ट हैं गेट एरिथ्रोमाइसिन, 14 दिन के लिए एरिथ्रोमाइसिन ले सकते हैं एंटीबायोटिक, और लेस देन 7 ईयर गेट बूस्टर, उनको बूस्टर देना चाहिए बार बार। जो 7 ईयर की अगर कम एज है तो वो डीपीटी का इंजेक्शन दोबारा ले सकते हैं। इफ़ डॉक्यूमेंटेड पेरिट्यूसिस इन्फेक्शन एग्जम्प्ट फ्रॉम रूटीन पेरिट्यूसिस वैक्सीनेशन। ट्रीटमेंट क्या है, इसमें एरिथ्रोमाइसिन दी जाती है और वैक्सीन इसमें डी-टैप, डीटीपी का पेरिडियाटिक, और टी-डैप है, ये एडोलेसेंट और अडल्ट में होता है। सो मुझे उम्मीद आपको समझ आ गया होगा ये, और एक काफ़ी ज़रूरी इंफॉर्मेशन थी इसलिए आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। और ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, इससे रिगार्डिंग पेपर में पूछा जाता है, और जो फार्माकोलॉजी के मेडिकल के स्टूडेंट हैं मेडिकल साइंस के, उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल वीडियो होगा। थैंक्स फॉर वाचिंग, और वीडियो कैसा लगा काइंडली कमेंट करना।